लेकिन जो हमारे पास है ना पेट्स हाउस में वो बहुत ज़्यादा प्यारे हैं। वैसे मैं कुछ ढूंढ रहा हूँ, यहाँ पर भी बहुत ज़्यादा प्यारे हैं लेकिन ये कुछ छोटे हैं। ये देखें दोस्तों, आपको बैटमैन दिखाता हूँ। ये देखें पूरा बैटमैन है माशाल्लाह। ब्लैक सा लग रहा है, बिल्कुल दीवार के साथ जैसे चिपका हुआ है। फाइनली दोस्तों हम आ चुके हैं घर। सारे पेट्स देखे यहाँ पर छोड़ दिए हमने। बाकी आपको दिखाते हैं अब डिटेल से कौन कौन से हैं। एक तो दोस्तों वो है, वो ब्लू वाला देखें, और बाकी यार येलो थे 3, पता नहीं कैसे मिक्स हो गए हैं मुझे लगता है। दोस्तों कैसे हैं आप सब यार, ठीक है। और अभी हम आए हैं यार एक पहली शॉप में हमारी मार्केट में। तो दोस्तों यहाँ पर मैं ढूंढने आया हूँ हमारी कुछ सिंपली वाइट वाली, आपको पता खत्म हो चुकी है, वो ढूंढने आया हूँ। और साथ ही कुछ पैरेट्स भी देखेंगे अगर मिल गए तो, क्योंकि दोस्तों पैरेट्स भी यहाँ पर बहुत सारे हैं। मेरी मर्जी का कोई मिला तो ले लेंगे इंशाल्लाह। यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा वेराइटीज़ पड़ी हैं इनके पास। ये लव बर्ड्स हैं माशाल्लाह। यहाँ पर ये डव्स हैं। ये दोस्तों डव मुझे बहुत ज़्यादा नज़र आ रही है, लेकिन इनकी आँखें कुछ रेड रेड सी हैं, तो ये भी खतरनाक सी लग रही हैं। यहाँ पर हैं कुछ पिजन्स हमारे, और ये भी पिजन बड़े बड़े लग रहे हैं माशाल्लाह, जंबो साइज लग रहे हैं मुझे तो। बाकी देखिए कौन से। और यहाँ पर भी ये हैं कोकाटो या कोकटेल, बाकी बिल्कुल ठीक है। यहाँ पर देखिए दोस्तों लव बर्ड पड़े हैं माशाल्लाह, ये भी बहुत खूबसूरत है। वो ऊपर भी है दोस्तों एक येलो कलर में, ये देखिए येलो कलर वाले भी बहुत खूबसूरत है। और यहाँ पर भी कुछ हैं हमारे ऑस्ट्रेलियन पैरेट्स बजीज माशाल्लाह, इनके भी कलर दोस्तों बहुत ज़्यादा खूबसूरत है। लेकिन जो हमारे पास है ना पेट्स हाउस में वो बहुत ज़्यादा प्यारे हैं। वैसे मैं कुछ ढूंढ रहा हूँ, यहाँ पर भी बहुत ज़्यादा प्यारे हैं लेकिन ये कुछ छोटे हैं, कोई बीमार होते हैं। खैर दोस्तों देखते हैं, मैं पहले 2-3 दुकानों से पूछ चुका हूँ, मुझे हमारी वाइट वाली खिंची नहीं मिली। अभी हम देखते हैं माशाल्लाह बहुत सारे पेट्स हैं यहाँ पर दोस्तों। चले खैर मैं अभी ढूंढता हूँ दोस्तों, और आपको फिर दिखाऊंगा कि कौन सा पसंद आया। ये देखें दोस्तों, आपको बैटमैन दिखाता हूँ। ये देखें पूरा बैटमैन है माशाल्लाह। ब्लैक सा लग रहा है, बिल्कुल दीवार के साथ जैसे चिपका हुआ है। ये रे कुछ और पिजन, बस पिजन ही पिजन है दोस्तों यहाँ पर तो। ये कुछ और पिजन है ब्राउन कलर में माशाल्लाह, ये लक्की पिजन है दोस्तों। हाँ वही वाले हैं, और इनकी गर्दनें भी स्विंग कर रही हैं, स्विंग नेक वाले हैं ये तो। हाँ भाई कैसे हो, ठीक हो ना तुम। ये वाले दोस्तों ब्लू पैरेट्स हैं माशाल्लाह, ये भी बहुत ज़्यादा प्यारे कलर में। ये देखें ये सामने ग्रीन ग्रीन से कलर भी हैं इनमें। और नीचे भी कुछ पिजन है, देख लें यहाँ पर भी बहुत सारे पिजन हैं। अब देख रहे हैं दोस्तों कुछ चीज़ पसंद आती है तो, और या फिर नहीं। और दोस्तों यहाँ पर मैं आपको पहचान बताता हूँ एक जंबो साइज़ पैरेट की। ये देखें, बाकी आप पैरेट्स देख लें पतले पतले से आपको नज़र आ रहे होंगे, लेकिन ये वाला देखें कितना बड़ा माशाल्लाह। और इसको छोड़ें, यहाँ पर ये देखें होगो रोमो पैरेट्स। ये दोस्तों मैंने बहुत दफ़ा देखे हुए हैं लेकिन कभी भी लिए नहीं, क्योंकि यार अजीब से ही लगते हैं। ये देखें होते प्यारे हैं लेकिन इनके जो डिज़ाइन है ना वो भी दोस्तों माशाल्लाह फ्लावर सा बना होता है, 2 शोल्डर्स पर भी और सर पर भी बहुत प्यारे लगते हैं ये। फाइनली दोस्तों काफ़ी देर बाद चूजिंग करने के बाद हमें कुछ पसंद आया और हम लेना शुरू कर रहे हैं। देखें और बाकी भी यार अभी मेल वगैरह चेक करने हैं। और ये देखें ये पैरेट्स माशाल्लाह दोस्तों मुझे ना आज काफ़ी पसंद आ रहे हैं। देखते हैं दोस्तों फिलहाल तो हम बजट खरीद रहे हैं, तो क्या आपको पता है हमारे बजट की दुनिया बदल चुकी है। फाइनली दोस्तों हमने 3 चूज़ कर लिए अभी। ये देखें वो येलो वाला पेयर ले लिया, और ये देखें ये जो ब्लू वाला है ना दोस्तों ये मेल है, और अभी हम इसके लिए एक फीमेल ढूंढ रहे हैं, प्यारी सी ढूंढ रहे हैं यार दोस्तों। देखें यहाँ पर भी बहुत सारी, एक प्यारी सी चूज़ करते हैं और फिर लेकर चलते हैं दोस्तों। बाकी लव बर्ड भी बहुत प्यारे हैं। चलो भाई बजी बताओ किसको लेकर जाऊँ यार, यहाँ से तुम प्यारे सारे लग रहे हो यार, मुझे बस एक को लेकर जाऊँगा। यहाँ पर भी है बहुत सारी। ये देखें फाइनली दोस्तों चूज़ हो चुके हैं। ये देखें आपको दिखा दूँ, ये देखें माशाल्लाह ये रे, बाकी वो रे यार चारों एक फ्रेम में आ गए हैं माशाल्लाह। दोस्तों आज मोबाइल मेरे पास दूसरा है, वरना आपको वाइड एंगल करके दिखाता सब कुछ प्यारा सा नजर आना था, लेकिन अभी कैमरा नहीं है दोस्तों, वजह ये है। बाकी और भी पैड्स थे लेकिन मुझे जो पसंद आए मैंने वही ले लिए। यहाँ पर दोस्तों ये कलर भी बहुत प्यारे लग रहे थे, लेकिन दोस्तों ये मैंने नहीं लिए। कुछ रीज़न था दोस्तों, क्योंकि सभी मेल हैं और इनके जैसी फीमेल्स नहीं थी, तो इसलिए दोस्तों मैंने ये नहीं बाय किए। ये सभी इस केज में मेल बैठे हुए हैं टोटल जितने हैं। भाई कह रहे हैं मेल हमने अलग किए हुए हैं, फीमेल अलग, और एक जगह
पे मेल फीमेल इकट्ठे ही। तो इस तरह दोस्तों फिर मैंने ये वाले कलर वगैरह नहीं लिए। वैसे मुझे अट्रैक्टिव कलर वो वाला लग रहा था वो लेकिन कोई बात नहीं दोस्तों, नेक्स्ट टाइम हम लेंगे ये वाले। और दोस्तों यहाँ पर इस साइड पर देखे यार क्या मिल गया मुझे, ये देखे यार आयाम शिमानी चिक्स है माशाल्लाह, बहुत खूबसूरत है। वो भाई कह रहे हैं यार इनकी प्राइस ना 3500 पर पीस है। अगर दोस्तों आपने लेने हैं तो मैं आपको अभी शॉप की लोकेशन वगैरह और नंबर वगैरह बता दूंगा, आप इनको कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। आयाम शिमानी है माशाल्लाह, बहुत खूबसूरत है ये। कितनी एज है? 2.5 महीने के। अच्छा दोस्तों 2.5 मंथ की एज है इनकी। बाकी आपने लेने हैं तो यार लाजमी आप कांटेक्ट कर सकते हैं इनको। और अभी मैं दोस्तों आपको बाइक से अंकल की शॉप का लोकेशन भी और एड्रेस वगैरह नंबर भी ऊपर से दिखा दूँगा, ठीक है। दोस्तों ये फिंचेस भी मैंने बाय कर लिए। देखें अभी लाइट चली गई है तो थोड़ी लाइट कम हो गई होगी, लेकिन ये देखिए 4 बजे हमने लिए हैं दोस्तों माशाल्लाह। और यहाँ पर ये 2 फिंचेस हैं, वो देखें वो बैठी हुई। ये दोस्तों देखिए आयाम शिमानी में से ये भी एक कलर निकला है, प्यारा खूबसूरत है माशाल्लाह। देखिए एग्स लेंगे है ना, अभी बस थोड़ा टाइम लगेगा। और ये अंडों पे देखने लगे 7,000 का पेड़ मिल जाएगा। कितने का? 7,000। जी ठीक है दोस्तों, सुन रहे हैं आप, 7,000 का पेयर मिल जाएगा फाइनल माशाल्लाह। बहुत खूबसूरत है, ये भी आयाम शिमानी है, बस इनका कलर थोड़ा चेंज है, वो भी आयाम शिमानी में से निकले कलर माशाल्लाह, बहुत खूबसूरत है। अच्छा वही चीज़ है। ठीक। 2 hours later. फाइनली दोस्तों हम आ चुके हैं घर। सारे पैट्स देखे यहाँ पर छोड़ दिए हमने, बाकी आपको दिखाते हैं अब डिटेल से कौन कौन से हैं। एक तो दोस्तों वो है वो ब्लू वाला देखें, और बाकी यार येलो थे 3, पता नहीं कैसे मिक्स हो गए हैं, मुझे लगता है वो पीछे ही बैठे हैं यार सारे, उनमें से ही होंगे। वो देखे 2 ऊपर लटके हुए हैं, एक यार मिक्स हो चुका है यहाँ पर, ढूंढ लेंगे दोस्तों उसको भी, बाद में आपको दिखाऊंगा माशाल्लाह। बाकी सारे पैट्स आ चुके हैं। अब तो मुझे लग रहा है फ्रेंडली है यार ये तो शुरू से ही। ये देखें यहाँ पर भी हैं कुछ पैरट्स, बाकी सारे वहाँ पीछे ही बैठ गए हैं जाके। ये है न्यू वाला, ये देखें ब्लू, ये लटका हुआ माशाल्लाह, बहुत खूबसूरत है। अल्हम्दुलिल्लाह दोस्तों आज है नेक्स्ट डे हमारे पेट हाउस में इन न्यू पैरट्स का, और माशाल्लाह दोस्तों ये सब बिल्कुल हेल्दी एक्टिव है। मुझे लग रहा था कि पहले यार कुछ लड़ाई होगी शायद, क्योंकि दोस्तों जो मैं कल पैरट्स लेकर आया हूँ ना, मुझे ना देखने में थोड़े अग्रेसिव से लग रहे थे, लेकिन दोस्तों ऐसा बिल्कुल कुछ भी नहीं हुआ। मैं अब आपको आहिस्ता आहिस्ता बताता हूँ कौन कौन से वो न्यू पैरट है। ये देखिए दोस्तों, एक तो ये यहाँ पर येलो बैठा हुआ है सामने, उसके साथ ब्लू है, ये 2 हो गए दोस्तों। और एक ये पीछे येलो बैठा हुआ है इस साइड पर, ये देखिए ये रहा, और एक वो येलो बैठा हुआ है माशाल्लाह। दोस्तों 4 पैट्स कल मैं लेकर आया था, और दोस्तों माशाल्लाह वो चारों के चारों बहुत प्यारे हैं। मैंने खुद चूज़ किए थे कलर वगैरह, मैं तो सोच रहा था कि कुछ ब्लू पैट्स ले लिए जाए, लेकिन दोस्तों येलो हमारे पास ज़्यादा नहीं थे, 2 ही थे सिर्फ। एक वो था पहले, और एक हमारी जंबो साइज फीमेल कहाँ पर है वो बैठी हुई कॉर्नर में, बस वो थी। तो मैंने सोचा इस दफ़ा येलो लेते हैं, अगली दफ़ा ब्लू लेंगे इंशाल्लाह। तो चलिए दोस्तों ये वाला व्लॉग मैं यहीं पर एंड करता हूँ। उम्मीद करता हूँ आपको ये व्लॉग बहुत ही अच्छा लगा होगा। यार जल्दी जाकर चैनल को सब्सक्राइब कर दें। न्यू पैट्स हम ले आए हैं, और अभी दोस्तों फिंचेस भी लेकर आया हूँ मैं, वो सच वहाँ पर बैठी हैं, आपको दिखाना भूल गया, वो भी दिखा देता हूँ लाजमी। ये देखे दोस्तों, ये रही वो फिंचेस माशाल्लाह, ये भी ना दोस्तों एडजस्ट हो चुकी हैं, बहुत ज़्यादा क्यूट सी हैं, खेलती कूदती हैं। और दोस्तों मैं ना आपको एक और चीज़ दिखाना चाहता हूँ, ये वाली फिंच गौर से देखें, इसके पाँव में ना एक हल्का सा रिंग डला हुआ है, जो कि दोस्तों हो सकता है कि ये इम्पोर्टेड फिंच होगी। देखिए ज़रा पाँव में देखिए रिंग है ना दोस्तों, वो वाला बिल्कुल वाइट, ये जो है ना फिंच, ये दोस्तों फीमेल होती है और बाकी दोनों मेल्स हैं। ये पहले हमारे पास एक मेल था, और अब कंफर्म हो चुका है कि हम पूरा पेयर लेकर आए हैं। चलिए दोस्तों अच्छी चीज़ है, हमारे न्यू पेट्स बहुत अच्छे से रह रहे हैं पेट हाउस में, और उम्मीद करता हूँ कि ये मज़ीद लड़ाइयाँ ना करें। चलें अपना बहुत सारा ख्याल रखिए, मिलता हूँ आपको नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।